अपना ये वीडियो है पल्सर 220 बड़ी फेरिंग वाली गाड़ी होती है 220, ठीक है ना, और UG4 बोलते हैं इसको। तो इसमें हो क्या रहेगा, इससे अपन डाले थे कुछ समय 3-4 महीने पहले डाले थे अपने कार्बोरेटर। गाड़ी में पिकअप था नहीं और सेटिंग बराबर नहीं आती रही। डालने के बाद इसको पिकअप भी अच्छा आ गया और सेटिंग बराबर आ गई हैगी। और क्या हो रहा है, गाड़ी पी रही है ऑयल, गाड़ी में इंजन ऑयल ख़त्म हो रहा है। जब भी डालते हैं तो महीना 2 महीने में इंजन ऑयल ख़त्म हो जाता है। इसको पूरा करेंगे अपन, करते हैं स्टार्ट गाड़ी अपन। ज़्यादा साउंड नहीं गाड़ी में, तो अपन इंजन खोलते हैंगे, क्या क्या पार्ट्स लगते हैं, क्या सामान ख़राब है बताते हैं। आप लोगों को पूरी देखना है वीडियो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।